नमस्कार दोस्तों, द फैक्ट आई में आपका स्वागत है। हमारे साथ संतोष जी हैं जो 16 सालों से डेरा सच्चा सौदा संस्था को जानती हैं। इनके साथ बातचीत करके जानते हैं इनको क्या लगता है कि क्या है असली सच डेरा सच्चा सौदा संस्था का, क्या लोगों को वहां पर बताया जाता है, लोग क्यों वहां पर आते हैं। नमस्कार मैम, द फैक्ट आई में आपका स्वागत है। 16 सालों से आप डेरा सच्चा सौदा संस्था में आ रही हैं जी, कैसा लगता है आपको डेरा सच्चा सौदा संस्था का माहौल? घर से भी बढ़िया माहौल लगता है। यह है का सुकून जिंदगी जीने का तरीका समझे। क्या बताया जाता है यहाँ पर, समाज क्या शिक्षा क्या दी जाती है डेरा सच्चा सौदा? इंसानियत की, इंसानियत है तो सब कुछ है, नहीं बाकी कुछ। क्या सिखाया इंसानियत के लिए संत जी ने? खून दान करो, पौधारोपण करो, सफाई बयान करो, जिससे बारी से बारी कर्म कर जाते हैं। सच्ची शिक्षा दी, सच को आगे बढ़ाया, सच की राह पे चलाया। मैम लेकिन उनके ऊपर आरोप लगाए जा रहे हैं। आरोप तो मीडिया है भैया, कुछ भी बोल सके, पैसा का गला कुछ भी बुलाया जाता है। जो वैसे उनके बारे में सब बकवास है। ये तो अंधेरे ने बादल ढक रखे, सूरज बादलों ने ढक रखा है। ये तो सच का सूरज उगने वाला है। जब उगमे का सारे संसार खड़ी दिखे। 4 साल हो गए हैं वो समाज में नहीं है। क्या प्रभाव पड़ा है समाज के ऊपर, क्या प्रभाव पड़ा है? कुछ नहीं प्रभाव पड़ा। जो सच्चे जरूरत है तो आज भी न्यू के न्यू है। वो पहला भी कुफर थे, आज भी कुफर है। जरूरत है उनकी समाज को। वो कुफर ने क्या, संत जी की तो जरूरत है। क्यों जरूरत है? जरूरत है भी, दुनिया में बहुत ज्यादा गंदगी फैलन लग रही है। उसने वह आकर बचावेंगे, नहीं तो दलदल में दुनिया जा रही है। वही आकर निकालेंगे, नहीं तो तेरे मेरे बस की तो बातें नहीं। एक सच्चा मसीहा जो आज वहाँ बिठा रखे, क्या झूठ का बोलबाला बना रखे। क्या मांग करोगे सरकार? हम तो ये मांग करेंगे पिताजी, आप जाने जान हो, जो कुछ करोगे आप सही करोगे। सरकार से क्या मांग करोगे? सरकार से ये मांग है भी, हमारे को बाइज्जत बरी करके भेजो हमारे। जी बहुत बहुत धन्यवाद। जनता का कहना है कि झूठ का बोलबाला हो रहा है। जो एक सच्चे मसीहे हैं, जो संत डॉक्टर गुरमीत राम रहीम सिंह जी इंसान हैं, जो इंसानियत के मसीहा हैं, उनको समाज से दूर किया जा रहा है धोखे से। ये जनता का मानना है। आपकी क्या राय है जरूर डालिएगा कमेंट बॉक्स में। देखते रहिए द फैक्ट आई। बहुत बहुत धन्यवाद।